एक भगोना लेना है खाली टोप, उसमें 1 कप पानी। गैस ऑन कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे जादू। जादू क्या है? जादू है हमारी सपनों का, जिसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। ये वाला सामान इतना सा डालना है और इसको उबलने देना है। बॉईल हो रही है हमारी ग्रीन टी, एनवी हर्बल टी, जिसे पीने से बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अब हमें छान लेना है। ये रेडी है हमारी ग्रीन टी।